दोस्तों मैं आज आया हूँ खिंदाखोर की पंचायत खिंदाखोर गांव में और अभी 2023 के चुनावों की जो है चर्चा ज़ोरों शोरों से चल रही है। तो मैं यहाँ के युवा है हमारे साथ, हम उनसे मिलेंगे, बात करेंगे। और भारतीय जनता पार्टी की बेराराम जी सियोल है और सामने कांग्रेस से दिव्य मदेरणा है। तो इनकी विचार जानेंगे हम, इन लोगों का क्या विचार है, कौन सी पार्टी में आप सपोर्ट करोगे? हम तो बीजेपी को करेंगे। अच्छा, बीजेपी बेरजी सियोल या कोई और दूसरा ने भी? बेराराम जी। बेराराम जी रहा तो बेराराम जी साथ 10 साल हुआ था और आगे भी साथ रहे हूँ। बेराराम जी बीजेपी। तो बेराराम जी दिव्या जी हूँ पहली 5 साल पहली बेराराम जी आपके विधायक भी हाँ, राज्य मंत्री बढ़िया, आप क्या काम हुआ? काम एकदम अच्छो हो सा, तन मन धन हमारा सपोर्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। और आगे भी बेरजी साथ में ही रहे वहाँ। तो आप कदे काम रे वास्ते जाओ या फोन करो, आप लोगों को क्या न मिले? बिल्कुल सा, कोई सभा जागरण है तो ही आवे, हर टाइम फोन उठावे, 24 घंटा सेवा उपलब्ध है सा। कोई भी छोटो करो चाहे मोटो फोन करो। तो कहने का मतलब मिलनसार व्यक्ति है बेर जी, हर आदमी आप मिले जाओ जना। बिल्कुल हाँ, बिल्कुल हाथ मिलान मिली और कोई तकलीफ नहीं है। 10 साल हुआ था और 5 साल और भी आगे बेरजी साथ। तो लारली बार में जदे थारे बेरजी विधायक भी हाँ और राज्य मंत्री भी टाइम आप रो खिंदाखोर जगह क्षेत्र ग्राम पंचायत में क्या न काम हुआ? काम बढ़िया हुआ सा, सब भी है दावो कर रही है दिव्या जी के मैं हर गांव में हर लोगों को काम करूं। काम करे है, बिल्कुल करे है, पर सा हमारा कोई काम नहीं हुआ अभी। आने में कहीं काम को नहीं कोई काम नहीं हुआ। अच्छा, तो इस बार आप कहना मतलब जो दिव्या जी के साथ में है उनका काम हो रहा है और बेरजी का स्टाफ है उनके लिए कोई काम नहीं हो रहा है। तो आप कुल मिलाकर के रहा तो? मैं बेरजी रहा था सर। पूरा बेरजी रहा तो तन मन हो? तन मन सपोर्ट हुआ था सर। आप रो भी कई विचार है? बैठ जी रहते हो सर। विधानसभा अवश्य हम आपके रहते रहो? बैठ जी रहते। पूरा बेरजी रहते? बिल्कुल। अगर बेरजी सियोल ने टिकट नहीं मिले तो आपके रहते रहो? तो ही मत बैठ जी आती हो सर। बड़ा बेरजी ने दूसरा ने मिल जिए तो कि रात बेरजी हाथ रहना हो, कहीं टिकट तो मिले ना मैंने मिली, मोन विश्वास है मिली बैठ जी टिकट। कहने मतलब आप पूरा दृढ़ विश्वास है कि बेरजी ने बैठ जी नहीं मिली टिकट। कहने मतलब अच्छा दावेदार है? अच्छा दावेदार है, यहाँ हो ही नहीं सके कोई। अच्छा, तो कहना मतलब बेरजी रहा तो आप पूरा? बिल्कुल। और बेरजी ने टिकट नहीं मिला तो आप बीजेपी के था हो? बीजेपी के हाथ हो? हाँ, तो आई पूछना चाहूँ मैं कि भाई अगर बेरजी नहीं मिले तो आप छोड़ दो, आप बात तो नहीं है? नहीं नहीं, बीजेपी नहीं छोड़ा आप। कहने मतलब आप भी बेरजी रहे? बेरजी रहता सर, बिल्कुल। क्यों गाँव आप रो साहब? और खिंदाखोरी। खिंदाखोर नाम कहीं आप रो? मेरा नाम रामनिवास। रामनिवास जी विष्णु विष्णु। और आप रे क्या अनमोल है? बहुत तगड़ा मॉल है बेरजी रो, बहुत तगड़ा मॉल है मराठे से। अच्छा, कहने मतलब आप बेरजी रहते हो पूरा? पूरा हाथा। अच्छा, और आगे भी बेरजी ने टिकट मिले तो आप? टिकट मिले तो यहाँ टिकट मिली, बेरजी नहीं मिली और किन मिली हो। अच्छा, तो दिव्या जी मदेरणा भी दावेदारी करे है कि मैं वापस जीत रही हूँ, क्या लगे था? अब देखो सर, वो तो अब सपना है ही। अच्छा, जो भी सोचेंगे वो तो सोचे अपनी। अच्छा, तो राजस्थान में आप किन सरकार देखना चाहो? मैं बीजेपी की। अच्छा, बीजेपी आप ही? बीजेपी। काई नाम आप रो? रवि। रवि कहीं जाती हो? सैन। सैन भगत हो? सैन भगत। तो सैन भगत आप अगर बेराराम जी सियोल ने टिकट मिले तो आप क्या ना अनमोल? बढ़िया, एकदम बढ़िया। आप भी बेरजी रहा तो? हाँ सर, जरूर बीजेपी। या कोई बीजेपी को और भी आवे तो? नहीं, आप बीजेपी रहा था। अच्छा, कहने मतलब मोदी जी के? मोदी जी के। मोदी जी क्या काम करेगा आपके? मोदी जी बढ़िया काम करे। अच्छा, कहने मतलब आप बीजेपी रहा तो पूरा? पूरा बीजेपी रहता सर। और अटो अपन खिंदाखोर में लोग क्या मानस है? मानस तो बढ़िया है। बीजेपी के प्रति क्या है? बीजेपी प्रति है, बढ़िया बीजेपी प्रति है। अच्छा, तो आप अटो अवश्य मतलब किन देखना चाहो विधायक? बेराराम जी। बेराराम जी रहा तो कुल मिलार लोगों को कहना आई है कि भाई बेराराम जी ने अगर टिकट मिले तो ये लोग बेराराम जी रहते हैं और बेराराम जी छाती ठोकन कहवे कि मैं पूरा तन मनो आ रहा था। तन मनो बेराराम जी रे हाथा सर। अच्छा, बिल्कुल। जी तो आई टिकट, अब की बार बेराराम जी री टिकट है सर। अच्छा, 135 सीटें। अच्छा, और यहाँ पे बेराराम जी कितने वोटों से जीत रहे हैं? 30-35 हजार वोटों से जीतेंगे और कोई भी आए तो भारतीय जनता पार्टी का कमल ओसीएम विधानसभा में खेलेगा। पिछली बार 5 सालों से पहले बेराराम जी सियोल भी रहे, आपका किस तरह काम हुआ? काम काफी हुआ, हर विभाग में लाइट के तो सबसे बड़ी समस्या थी लाइट वाली। अच्छा। पूरे लाइट की व्यवस्था हो गई, घर घर कनेक्शन पहुंचा। इस बार एक भी थंबा नहीं लगा कहीं भी, बता दो आप कहीं भी एक थंबा भी लगा बिजली कनेक्शन नहीं, का। वो दिव्या जी दावा तो कर रही मैंने हर गांव गरीब तक किसान तक पहुंचो यहाँ के कोई किसान जातिवाद जहर भ्रष्टाचार और सब उनके साथ ऐसे सब सरकार में रहे बढ़िया बात है नहीं।
आने राजस्थान में किंग सरकार लागे बनती है आपने क्या विचार? मोने तो अब की बार तो बीजेपी ही लाग रही है। आप सोशल मीडिया और टीवी माध्यम और देखो भी हो। देखो हो तो देख लो, अब की बार लागे मोदी आयो बाहर जोधपुर अच्छा, साहब आया था जो मोदी जी को ज्ञान भिड़ो रही हो बेटा कितनी? भीड़ बढ़िया रही, जोरदार रही। अच्छा, और मोदी जी आपको कहीं प्रेरणा दी, आप कहीं मोदी जी के प्रति विचार आपने हाकरो लागियो जो मोदी जी बोलिया जाको? मोदी जी सब बढ़िया ही बोले, मोदी जी आ जाना था देश आगे। अच्छा, कहने का मतलब मोदी जी तो सब कुछ है, बिल्कुल सब कुछ है। कुल मिला आप मोदी जी रे हाथ हो। बिल्कुल मोदी जी रहते प्लस है, 50,000 प्लस है अब की बार। 50,000 प्लस हो। जी बिल्कुल 50,000 प्लस हुए साहब। आओ साहब, हम तो पार्टी के भगत हैं। पार्टी कौन सी पार्टी तो? भारतीय जनता पार्टी। अच्छा, भारतीय जनता पार्टी के हाथ हो आप? बिल्कुल सर, अगर किन्हें भी एमएलए टिकट बिल्कुल मिले किसी भी को मिलेगा, हम भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं। तो? अच्छा, क्योंकि ओसियां में विधानसभा में ये पिछले 5 साल में जनता इतनी परेशान है, प्रशासन तौर से हर तरह विभाग से। अच्छा, बलात्कार मामले में राजस्थान टॉप में है। अच्छा। हर विभाग में इतना सरकार भ्रष्ट हो चुकी है। अच्छा, तो आप री इंच आई है कि मतलब भारतीय जनता पार्टी हाँ, ओसी विधानसभा में सीधी टक्कर में बीजेपी तो आरएलपी दावा करिए हनुमान जी। कोई भी हो, सीधी टक्कर में बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी आएगी ओसी विधानसभा में। अच्छा, अगर ओसिया में भैराराम जी सियोल ने टिकट देवे तो? बिल्कुल फुल में किसी को भी मिले टिकट। अच्छा, आप तो फूल रहा तो हाँ, बिल्कुल। अगर भेर जी ने टिकट देवे तो कितना वोटा जीते? भेर जी जीते भैर जी जीते कम 30-35 हज़ार वोटों से। 30-35 वोटा। पिछली बार 25,000 वोटा लड़ रह गया। वो तो त्रिकोणीय मुकाबला हो गया था। अच्छा, एक समाज तो दिव्या जी मदेरना भी दावा करे कि मैं ही अटू जीत रही हूँ, क्या बिल्कुल नजर बिल्कुल नहीं, संभव नहीं। अच्छा, दिव्या जी रो कौन मामलो? लोग तो कह रही है कि दिव्या जी बढ़िया अब क्या ऐसा कहना और 5 साल में दिव्या जी आई भी कह रही है कि मैं काम भी बढ़िया करे। कुछ नहीं करे, सब जातिवाद, पानी भ्रष्टाचार। केंद्र सरकार वही नहीं सर। अच्छा, और पेड़ की टंकियां गणा रही थी, सब केंद्र सरकार की योजना है। अच्छा। बड़ी बड़ी टंकियां की बड़े बता रहे हैं ना, ये सब भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकार की योजना है। और बोल रहे हम दे रहे हैं पीली वाली हाँ, टंकी। दिव्या जी यही कह रहे हैं कि मैं हम हर ग्राम पंचायत पर पीली टंकी सड़क हो। ये चाहे सब बिजली केंद्र सरकार की योजना है, पीली टंकी वाली। तो किसकी है? केंद्र सरकार कौन है? केंद्र सरकार मोदी है, नरेंद्र अच्छा, मोदी। मोदी जी। अच्छा, मोदी पार्टी को टिकट दे, हम उनके साथ में हैं। अच्छा, कहने का मतलब आप मोदी जी के नेतृत्व में बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी कमल के फूल के पीछे हो? हम फूल के सामने बटन बहुत और बढ़िया। भारी बहुमत से बनेगी। अच्छा, बेर जी और कोई भी आए, भारतीय कमल लेके हम उनके साथ हैं। तो आप राजस्थान मुख्यमंत्री कौन है दावेदार कोई? अब देखो आला कमान पे अच्छा। वो मोदी भाई अपना आप तय करेगा। अच्छा, कहना मतलब आप मोदी जी पे पूरा भरोसा है? बिल्कुल।